आज 24 घंटों के दौरान पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, राजस्थान, पूर्वी मध्य प्रदेश, तेलंगाना और ओडिशा में कुछ स्थानों पर शीतलहर की स्थिति जारी रहने की उम्मीद है। पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, दिल्ली और राजस्थान के कुछ हिस्सों में आज 24 घंटों के दौरान भी पाला पड़ने की उम्मीद नजर आ रही है। तो वहीं पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार, असम और मेघालय के कुछ इलाकों में घने कोहरे की भी संभावना है। तमिलनाडु और केरल के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश देखने को मिल सकती है। लक्षद्वीप में हल्की से मध्यम बारिश होने के भी आसार नजर आ रहे हैं। पहाड़ों पर बर्फबारी के बाद मैदानी इलाकों में शीतलहर का प्रकोप जारी है। 2 दिन राहत के बाद मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। विभाग ने 23 दिसंबर से लेकर 26 दिसंबर तक दिल्ली में शीतलहर चलने का अनुमान जताया है। साथ ही घने कोहरे की भी संभावना जताई गई है। आज सुबह दिल्ली के लोधी रोड में न्यूनतम तापमान 3.7 डिग्री सेल्सियस मापा गया। वहीं मौसम विभाग के बताया है कि आने वाले दिनों में तापमान में 3 से 4 डिग्री रहने का अनुमान है। उत्तर भारत के कई हिस्से शीतलहर की चपेट में हैं और कई स्थानों पर न्यूनतम तापमान 5 डिग्री सेल्सियस से नीचे दर्ज किया गया है। शीतलहर के कारण दिल्ली में बुधवार को न्यूनतम तापमान एक बार फिर सामान्य से 4 डिग्री नीचे पहुंच गया। इसी वजह से न्यूनतम तापमान 4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था। इसलिए सुबह के वक्त दिल्ली में ठिठुरन बढ़ गई है। सुबह के वक्त दिल्ली के कई इलाकों में घने कोहरे के कारण दृश्यता भी बहुत कम रही। हालांकि हवा की गति कम होने और दिन में धूप निकलने से अधिकतम तापमान सामान्य से 2 डिग्री अधिक दर्ज किया गया। इससे दोपहर के वक्त ठंड से थोड़ी राहत महसूस की गई थी। मौसम विभाग के अनुसार अगले 3 दिन तक दिल्ली शीतलहर की चपेट में रहेगी। इस दौरान दिल्ली के कई इलाकों में कोहरा भी छाया रहेगा और शुक्रवार को न्यूनतम तापमान 3 डिग्री सेल्सियस पर पहुंच सकता है। इस सीजन में सबसे कम न्यूनतम तापमान 20 दिसंबर को 3.4 डिग्री सेल्सियस था। मौसम विभाग के अनुसार दिल्ली में बुधवार को अधिकतम तापमान 23.3 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं न्यूनतम तापमान 4 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था, जो सामान्य से 4 डिग्री सेल्सियस कम है। दिल्ली में सबसे अधिक ठंड लोधी रोड के आसपास के इलाके में रही थी, क्योंकि लोधी रोड में न्यूनतम तापमान सबसे कम 3.7 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था। वहीं पंजाब और हरियाणा में भी शीतलहर चल रही है। पंजाब के आदमपुर में न्यूनतम तापमान 3.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया, जबकि अमृतसर भी सर्दी की चपेट में है और वहां न्यूनतम तापमान 4.8 डिग्री सेल्सियस रहा। हरियाणा भी ठंड की चपेट में है और अंबाला में रात में तापमान 3.3 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था। वहीं बात करें अगर कश्मीर की, तो कश्मीर में अधिकारियों ने बताया कि बादल छाए रहने की वजह से न्यूनतम तापमान में वृद्धि दर्ज की गई है, लेकिन फिर भी पारा जमाव बिंदु से नीचे ही रहा है। जम्मू कश्मीर की ग्रीष्मकालीन राजधानी श्रीनगर में न्यूनतम तापमान 0 से 4 डिग्री सेल्सियस नीचे रहा, जो बीती रात के न्यूनतम तापमान 0 से नीचे 6.2 डिग्री सेल्सियस से अधिक है। वहीं पहलगाम में तापमान 0 से 4.6 डिग्री सेल्सियस नीचे दर्ज किया गया, जबकि गुलमर्ग में तापमान 0 से 6.4 डिग्री सेल्सियस नीचे दर्ज किया गया था। वहीं बात करें अगर अब उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश में कड़ाके की ठंड जारी है और राज्य में दूर दराज के स्थानों पर शीतलहर चल रही है। सोनभद्र जिले में चुर्क राज्य का सबसे ठंडा स्थान रहा और यहाँ न्यूनतम तापमान 3.1 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम अधिकारियों के अनुसार राज्य में मौसम शुष्क है और पूर्वी उत्तर प्रदेश के कुछ स्थानों पर घना कोहरा छाया रहा और कुछ दूर दराज स्थानों पर कड़ाके की शीतलहर चल रही। वहीं बात करें अगर अब हिमाचल प्रदेश की, तो हिमाचल प्रदेश में 2 दिन राहत के बाद मौसम फिर करवट बदलेगा। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के अनुसार प्रदेश में 26 दिसंबर तक मौसम साफ बना रहेगा और 26 दिसंबर को उच्च पर्वतीय भागों में बर्फबारी का अनुमान है। हालांकि 27 और 28 दिसंबर पूरे हिमाचल में बारिश और बर्फबारी की संभावना जताई गई है। ब्यूरो रिपोर्ट, मार्केट टाइम्स टीवी। मार्केट टाइम्स टीवी पर चल रहा है बूझो तो जाने क्विज कॉन्टेस्ट। अब आपके पास मौका है हर रोज इनाम जीतने का। जी हाँ, मिक्सी, ग्राइंडर, मोबाइल फोन और ना जाने क्या क्या।
अगर आप मार्केट टाइम्स टीवी के सब्सक्राइबर हैं तो हर रोज आप जीत सकते हैं मार्केट टाइम्स टीवी पर आकर्षक इनाम। और अगर आपने मार्केट टाइम्स टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करें। मार्केट टाइम्स टीवी पर चल रहा बूझो तो जाने क्विज कॉन्टेस्ट, जिसमें हम हर प्रोग्राम के अंत में पूछते हैं आपसे अर्थव्यवस्था, कमोडिटी बाजार, मंडियों का हाल, शेयर बाजार पर सवाल। सही जवाब देने वालों में से विजेता को लकी ड्रॉ के द्वारा चुना जाता है और उस विजेता को मिलता है मार्केट टाइम्स टीवी की तरफ से पुरस्कार। बस आपको सवाल का जवाब देने से पहले मार्केट टाइम्स टीवी को भी सब्सक्राइब करना है। आज का सवाल है, भारत के पहले कृषि मंत्री कौन थे? आपके ऑप्शंस हैं ऑप्शन ए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ऑप्शन बी नरेंद्र सिंह तोमर, ऑप्शन सी राधा मोहन सिंह या फिर ऑप्शन डी कैलाश चौधरी। जवाब के लिए टाइप करें ऑप्शन ए, ऑप्शन बी, ऑप्शन सी या फिर ऑप्शन डी। आपको मार्केट टाइम्स टीवी चैनल को सब्सक्राइब करना है और जवाब व्हाट्सएप करना है। आप जवाब व्हाट्सएप कर दें 9953882229 पर। आप में से लकी विजेता जीत सकता है कर्ली स्ट्रेटनर।